तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे पोल्ट्री फार्म पर अभी दाना लग रहा है। और दोस्तों दाना लगाने का तरीका देखिए, एक बोरी उठाकर दाना लगाया जाता है। तो अगर आप भी पोल्ट्री फार्मिंग करते हैं, अगर आपको दाना लगाने का तरीका नहीं पता है या आपको पोल्ट्री फार्मिंग करने का तरीका नहीं पता है, तो आप हमसे जुड़ जाइएगा। हमारे चैनल एके पोल्ट्री कोचिंग को सब्सक्राइब करके बेल की आइकन को दबा लीजिएगा। हम आपको पोल्ट्री फार्मिंग करना मात्र 40 दिन में सिखा देंगे। दोस्तों पोल्ट्री फार्मिंग आप कर सकते हैं और आप अच्छा पैसा कंपनी से जुड़ के कमा सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये देखिए दोस्तों, हमारा पोल्ट्री फार्म है, ये लगभग 5000 बच्चों का पोल्ट्री फार्म है। आप लोग चिकन खाते होंगे लेकिन आपको पोल्ट्री फार्मिंग का तरीका नहीं पता होगा, तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।